ये डैडी मम्मी है, देखिए इनके, ये दोनों के बच्चे। अभी बताते मैं आपको, हमारे घर के बजी से ये देखिए, ये पहले वाला है, ये पहले वाला बच्चा है, ये दूसरा वाला है। एक मम्मी पे गया, एक डैडी पे गया। सुभान अल्लाह। ये देखिए हमारे घर के 2 बच्चे हैं। ये बड़े भाई है, ये छोटे भाई है। ये उनके सबसे बड़े भाई है, देखिए भाग रहे हैं।